गाड़ी देगा क्या बोलो 600 ये फरीदा 700 800 900 1000 1100 1100 1200 1200 खाली 1200 जाने 1200 खाली 1200 600 रुपये बड़ा माल 1700 बड़े बोला 1700 1800 साढ़े 600 700 700 700 साढ़े 700 800 800 बरो 500 ये 600 700 700 800 900 900 900 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये जाने फिर 1000 रुपये आज ये 4 बच्चे ना करो बोलो अच्छा क्या ला दे 40 रुपये 50 रुपये 60 रुपये 65 रुपये 70 रुपये 75 रुपये खाली 75 80 85 रुपये बोले बोलो ये दो फर्क बोले बोलो 60 रुपये 65 रुपये 70 रुपये 75 रुपये 80 रुपये 80 85 दो बोले बोलो 80 85 दो मला 95 90 रुपये केले मला 50 रुपये 65 रुपये 70 रुपये 75 रुपये 80 रुपये खाली 150 खाली 150 खाली 150 रुपये समय 125 रुपये परिदा क्या 40 रुपये परिदा के 50 रुपये 55 रुपये 60 रुपये 62 रुपये 70 रुपये 75 रुपये बोले 3 एक काढ़े के बोले बोलो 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 कैसा बोलो 80 रुपये 85 रुपये 90 रुपये
खाली 90 95 100 हो अजय 100 रुपये बोलो 100 रुपये 100 रुपये बोले बोलो बोलो 80 रुपये 90 रुपये 100 रुपये लगा 105 लगा 105 110 115 120 125 120 राजू है 120 रुपये 120 बोले बोलो बोले बोले बोलो 50 रुपये 55 रुपये 60 रुपये 62 रुपये 70 रुपये 75 रुपये 80 रुपये 85 रुपये 85 हाँ 100 मला 50 रुपये 55 रुपये 60 रुपये 65 रुपये 70 रुपये 75 रुपये 80 रुपये 85 रुपये 90 रुपये 95 रुपये 100 रुपये 105 110 110 पास कर साढ़े तीन सौ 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 400 400 साढ़े 400 साढ़े 400 बोलो 500 खाली 500 खाली 500 खाली 500 बड़े में क्या हमारे 500 खाली 500 साढ़े 500 600 खाली 600 खाली 600 बोले खाली 600 खाली 600 खाली 600 रुपये बोले बोले बोलो बोलो 500 500 600 साढ़े 600 साढ़े 600 साढ़े 600 रुपये बोलो 500 600 700 800 800 900 खाली 900 खाली 900 खाली 900 खाली 900 खाली 900 1000 हेलो 1000 1100 अच्छे टोटल 1200 1200 1200 1200 खाली 1200 खाली 1200 जल्द खाली 1200 खाली 1200 1300 खाली 1300 खाली 1300 जल्द खाली 1300 खाली 1300 रुपये 1500 1500 खाली 1500 1600 1700 1700 खाली 1700 खाली 1700 खाली 1700 खाली 1700 किती मजा दे खाली 1700 तीन नाही खाली 1700 खाली 1700 पर्यंत 200 खाली 200 250 खाली 250 खाली 250 खाली 250 रुपये 400 500 500 जाने बाबू 500 साढ़े 500 600 साढ़े 600 700 ओ दादा ओ राय साहब क्षमा राय साहबला ये दो 400 450 राय साहब